हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम आपके लिए इंग्लिश की वर्कशीट लेकर के आए हैं। इसमें हम आपको पढ़ाएंगे साउंड ऑफ ए, यानी कि ये हमारे वोवल्स के अंदर आता है ए साउंड। तो पिछले वीडियो में हमने आपको वोवल्स और कॉन्सोनेंट पढ़ा दिए थे इंग्लिश में। तो ये देखिए फाइव वोवल्स होते हैं, ए, ई, आई, ओ एंड यू। ये 5 वोवल्स होते हैं और कॉन्सोनेंट्स 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। ये देखिए, ये बाकी के सारे कॉन्सोनेंट्स हैं और 5 वोवल्स होते हैं। तो आज हम आपको वोवल्स यानी कि साउंड ऑफ ए पढ़ाएंगे। तो देखिए, इसमें साउंड ऑफ ए के अंदर कौन कौन से वर्ड आते हैं। सबसे पहले हमने ये वर्ड बनाए हैं, मेन, फेन, पेन, रेन, वेन, टेन, केन, हेट, केट, मेट, सेट, बेट, फेट। तो ये साउंड ऑफ ए के वर्ड है। ये देखिए, ये हमने कुछ उदाहरण बताए हैं आपको। ये MED मेट, BAD बेड, SAD हेड, SAD शेड, PAD पेड, DAD डेड, HAG हैग, NAG नेग, SAG सेग, RAG रेग, LAG लेग, VAG वैग, HAG हैग। तो इसी तरह से ये सारे जो भी वर्ड हमने लिखे हुए हैं ये साउंड ऑफ ए यानी कि ए साउंड के वर्ड हैं। देखिए बीच में सब में ए है ना, ए साउंड आया हुआ है देखिए शारों में। तो ये सारे साउंड ए के हैं, ठीक है। ये देखिए, यहाँ पर हमने कुछ पिक्चर बनाई हुई है। तो बच्चों से हमें ये इस तरह से लिखवाने हैं, इनके नाम क्या होते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले हमने किसकी पिक्चर बनाई है बच्चों, बेट। क्या बना हुआ है, बेट। तो बेट की मीनिंग क्या होती है, BAT बेट। तो देखिए, हम आपको बना करके दिखाते हैं। BAT बराबर बेट। क्या बना, बेट। तो इसी तरह से हमें ये ए वाले ए साउंड के वर्ड लिखने हैं, ठीक है। तो ये हमने बनाया है कैप, CAP कैप। तो इसी तरह से ये बनेगा CAP। तो ये बना कैप। ये देखिए, इसी तरह से हमारी सारी शब्द। नीचे किसकी पिक्चर बनी हुई है, कैट की। तो हमें कैट बनाना है, CAT। ये बनेगा कैट, CAT कैट, ठीक है। तो हमें ऐसे ही सारे हम ये बनाना है, रेड यानी कि चूहे का चित्र, ठीक है। RAT रेट, रेट यानी कि चूहा। ये देखिए, ये हमने एक शेड का पिक्चर बनाई हुई है। ये शेड फेस है, तो SAD शेड, SAD बराबर SAD, ठीक है। अब देखिए, फैन यानी कि पंखे का चित्र बनाना। तो FAN फैन। तो हमें इसी तरह से सारे ही वर्ड ये बनाने हैं। आप समझ पा रहे होंगे कि हमने किस तरह से। तो हम यहाँ पे बनाएंगे FAN फैन, FAN। ये हमारा बना FAN फैन। देखिए, ये ए साउंड। TEN टेन, TAN बराबर TAN टेन, ठीक है। तो ये हमारे ए साउंड के सारे वर्ड हैं जो कि हमने आपको बताए हैं। ये देखिए, साउंड ऑफ ए। तो हमें इसी तरह से सारे वर्ड बनाने हैं। ये देखिए, बच्चों को पिक्चर दे करके बनवाने हैं और या इसी तरह से बच्चों को ये सारे उदाहरण करवाने हैं। हमें ये सारे उदाहरण के तौर पे बच्चों को समझाने के लिए ए साउंड के ये वर्ड बनाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।